अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, की हाल चाल है? और से तबीयत ठीक है? फाइनली अज असी एक नवी वीडियो के नाल तुहाडी खिदमत में हाजिर होए हैं। तो फाइनली अज असी करन लगे हैं एक लोडर का इंजन आयल चेंज। असी उहदे मुतलिक दसदे हैं किस तरीके होंदा है। असी चलते हैं अगे, उस्ताद चेंज कर रहा है। ठीक हो गया। ए सामने शंतोई लोडर खड़ा है, माशाल्लाह न्यू है, ज़बरदस्त है, 2024 मॉडल है। ठीक है, तो अज इन्हों का असी इन्हों के मुतलिक थोड़ा पुछते हैं किस तरीके चेंज करते हैं। फोरमैन साहब का डाला पीछे खड़ा है। ठीक हो गया, साढ़े फोरमैन इतने मौजूद ने। तो असी क्या चलो अपने व्यूवर को थोड़ा इस मुतलिक मालूमात दे दी है। तो उस तो पहले रिक्वेस्ट है तमाम भाइयों को साढ़े चैनल सबसक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। थोड़ी मुहब्बतों की जरूरत है। इंशाल्लाह नवे तो नवी अपडेट मिलती रहेगी। इधर वेखो, तो फाइनली हम दोनों असी लैके चलने उस्ताद को जोड़े इंजन आयल चेंज कर रहे हैं। साढ़े फोरमैन भी ने, लेकिन नाल साढ़े लगे रहते हैं, साड़ी हेल्प करते रहते हैं। ठीक हो गया। तो हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो फोरमैन साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए। तो अज के करन लगे हैं असी? आज ऑयल चेंज करने लगे, इंजन ऑयल। अच्छा, माशाल्लाह असी शंतोई लोडर का आयल चेंज करन लगे हैं। तो आज थोड़ा सानू साढ़े व्यूवर नूं दसो किस तरीके होंदा है इंजन आयल चेंज। इंजन ऑयल ये थले चैंबर होंदा है, चैंबर का काबला खोल के ते उस तो बाहर कड्डी दा ते उतों नवा पाई दा। ठीक हो गया। दो फिल्टर लगे हुए हैं, इंजन ऑयल फिल्टर। ते हुण तुसी क्या कर रहे हो? इंजन ऑयल फिल्टर खोल रहे हो। अच्छा, सब तो पहले इंजन ऑयल फिल्टर खोलोगे? ये वो चौक हो जाते ना, पहले वो खोलने पैंदे। ठीक हो गया। सब तो पहले इंजन ऑयल फिल्टर खोलेंगे उस्ताद। ये खोल लेने हो। अच्छा, खुल गया नहीं? ते इन्हों नवा चेंज करोगे? ये इंशाल्लाह नवा चेंज कराएंगे। ये हर महीने लांदे हो नवे? नहीं, ये महीने नहीं, घंटे के हिसाब नाल चेंज, 260 घंटे बाद। अच्छा, उस्ताद कह रहे हैं 60 घंटे चलती है मशीन उस तो बाद। अच्छा, ठीक हो गया। ते ये भी सुपर ऐ साढ़े फोरमैन साहब ने। फोरमैन साहब की हाल है? फोरमैन साहब आज असी की करन लगे हैं? ऑयल चेंज लोडर दा। अच्छा, माशाल्लाह आज असी लोडर दा ऑयल चेंज करन लगे हैं। तो जरा सारे व्यूवर नूं दसो ना थोड़ा इन्हां दे मैकेनिक दे मुतालिक कोई गुर शुर दस्या करो, क्योंकि वो पुछदे ने गुर चेक करने ये ला खैर करे। ते आज असी तुहानू प्रैक्टिकली दसदे हैं। उस्ताद साढ़े मैं थल्ले वड़न लगा, एक फोरमैन साहब थल्ले वड़न लगे ने। वड़ना पैंदा इन्हां दे। चलो जी, फोरमैन साहब थल्ले वड़ो। ए जेड़ा थल्ले आ रहा है ये तुसी फिल्टर खोलिया है? ऑयल फिल्टर। अच्छा, ये ऑयल फिल्टर का थल्ले आ रहा है क्योंकि उत्तों ढीला किया है। तो फोरमैन साहब थल्ले जान लगे ने। क्यों फाइनली फोरमैन साहब थल्ले पहुंच गए ने, चैम्बर का नट खोलन लगे ने। अच्छा जी, फोरमैन साहब हेलो गेलन आ गया। हुण 260 घंटे चलिया माशाल्लाह। ते हुण चेंज करन लगे ने। ठीक हो गया। इस चैम्बर का दसते पहले नट खोल दिता है। तो फाइनली हुण आ जाएगा थल्ले। तो वेखते हैं आज किस तरीके चेंज होंदा है प्रैक्टिकली। व्यूवर, जैसा कि आपको बताया है, ये देखो ऑयल चेंज हो रहा है और इधर है जल्दी वाला काम। तो जी व्यूवर, फाइनली पुराना जो ऑयल था वो निकाल दिया है और नीचे से नट भी लगा दिया है। अब जो है न्यू फिल्टर, पुराने वाला वो नीचे पड़ा है और अभी न्यू फिल्टर फोरमैन लगाने लगे हैं। ये वाले फोरमैन साहब लगाने लगे हो? बिल्कुल। एक ही लगता है या दो लगते हैं? अच्छा, दो लगते हैं सेम। तो फाइनली एक ये फिल्टर लगा चुके हैं और ये वाला लगा रहे हैं। इसको मोबाइल से फुल करके लगाते हो? एक को फुल करते हैं, एक को खाली। अच्छा, एक को फुल लगाते हैं और एक को खाली। ठीक हो गया। इसका मतलब लोडर में दो फिल्टर लगते हैं मोबाइल वाले? नहीं, इसी में दो लगते हैं, सिर्फ इसी में लगते हैं शंतोई में। और ये कौन सा मॉडल है शंतोई? ये 25 मॉडल है। अच्छा, ये 25 मॉडल है। ठीक हो गया। पीछे असी उर्दू शुरू कर दी थी, लेकिन असी साढ़े ज़्यादा पंजाबी भरा ने। तो उस्ताद दसते पहले 2025 मॉडल है। दो फिल्टर इसकी लगते हैं, बाकी हम एक ही लगते हैं मोबाइल फिल्टर। पहले एक मोबाइल नाल फुल करेंगे, एक सादा ला देंगे। एन जी है सर? ठीक हो गया। तो फाइनली फिल्टर लगन लगे ने। उस तो बाद इंजन ऑयल चेंज करना, ऑयल डालना है। तो डीजल फिल्टर
डीजल फिल्टर दूसरे तेल पे चेंज करते हैं अच्छा 520 मतलब घंटे बाद। डीजल फिल्टर 520 घंटे बाद चेंज करते हैं, ये जड़े ने 260 घंटे बाद चेंज कर देने। ते फिल्टर विच पा रहा है इंजन ऑयल, उस तो बाद इंशाल्लाह फिटिंग हो जाएगी। अच्छा फोरमैन साहब को पूछते हैं इस मतलब कि इंजन ऑयल वाले फिल्टर कदों चेंज कर देने डीजल। हाँ जी फोरमैन साहब ये थोड़ा दसो सानू, क्योंकि कुछ व्यूवर वेखते ने ਉਹ ਇਹ सवाल करते हैं कि किन्ने अरसे बाद, क्योंकि कुछ ਨੂੰ नहीं पता होंदा, ताकि ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਇਹ ਸ਼ੰਤੋਈ ਮਾਡਲ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਟਰ? 260 घंटे बाद ऑयल फिल्टर चेंज कर दे। ठीक है। डीजल फिल्टर 2 तेल चेंज करके। अच्छा डीजल फिल्टर 2 चेंज कर दियो, इंजन ऑयल मतलब 520 घंटे बाद जी ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ 250 घंटे बाद। ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੰਜਨ ਆਇਲ ਕਿੰਨਾ ਆਂਦਾ ਹੈ? 24 लीटर। ਅੱਛਾ 24 ਲੀਟਰ ਸ਼ੰਤੋਈ ਵਿੱਚ ਆਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਡਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਮ ਆਂਦਾ ਜਾਂ ਮੁxtਲਿਫ? सेम आता सर। ਅੱਛਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਮ ਆਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜੈਸਾ ਕਿ ਫੋਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਇਧਰ ਵੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 25 ਮਾਡਲ ਸ਼ੰਤੋਈ ਲੋਡਰ ਹੈ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮਜ਼ੀਦ ਸਾਡੀ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਤਰੱਕੀ ਦੇਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਲੱਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਆਪਰੇਟਰ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਲੱਗਿਆ। अच्छा उस्ताद जी हुण क्या करन लगे हो? इंजन ऑयल पाना है। अच्छा हुण आखिरी स्टेप पे ये आपकी लास्ट हुआ। ठीक है फोरमैन साहब दसते पे ने कि हुण इंजन ऑयल पै रहा है। ठीक हो गया। इधर देखो किनियां कि इन्होंने एक फोरमैन ने पा दी है, उस तो बाद 2 है पईयां ने, 3 2 है 5 के ना 5 लीटर दियां ने। ठीक हो गया। 24 लीटर आंदा है, इस थोड़ा बहुत बच जाएगा, वो फिर स्पेयर आ जाएगा। तो व्यूअर फाइनली आज तुहानू असीं इंजन ऑयल का मुकम्मल तरीका दस छड्या है। एयर फिल्टर जिहड़ा है उस मुतलिक भी दसांगे, सिर्फ इंजन के पार्ट वगैरह साढ़े ऑपरेटर भाई खड़े ने यही चलाते हैं लोडर, लेकिन ये थोड़ा शर्माते ने, इसलिए करके इन्हों का इंटरव्यू कोई नहीं किया। मैं कि चलो फोरमैन खड़े ने, इन्हों को मालूमात ले लेने। तो उस्ताद जी ये दसो मज़ा आना है तुहानू चला के? आमर उस्ताद बड़ा खुश होंदा नवी मशीन ते बैठ। अच्छा ਇਹਦਾ मतलब चस लेंदा है? हां चस लेंदा है, डब्बी भी जिन्नी है। ए साडे उस्ताद चलाते ने आमर भाई। ठीक हो गया। ते ये थोड़ा शर्मांदे ने, कहंदे ने यार कैमरे दे अगे मैं नहीं आना। ते मैं कि चलो मुश्किल नहीं है, तुहाडे कोलों असीं तुहानू वैसे असीं अंदर ले आवांगे। बाकी जी सर सेहत ते पैंदा लोडर सेहत वेखो ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ कह वैसे गल तुहाडी ठीक है। फोरमैन साहब कह रहे हैं कि उस्ताद भाई आमर दी जरा है ना सेहत कमज़ोर है, ते ये जरा है माशाल्लाह वड्डा लोडर है। बाकी खैर ये तो फिर हाइड्रोलिक सिस्टम है, मशीनरी सिस्टम है, मेरा ख्याल है हैंडल कर ही लेंदे ने सारे निज़ाम नू। ते फाइनली इंजन ऑयल जड़ा है मुकम्मल पै चुकिया है। ठीक हो गया। फाइनली उस्ताद इंजन ऑयल फोरमैन साहब चेक। हाँ जी पूरा है सर? हां जी पूरा अल्हम्दुलिल्लाह। चलो माशाल्लाह उधरों ऑयल भी पूरा हो गया, चेंज भी हो गया। गेज जड़ी है ऑपरेटर साहब ने भी चेक कर ली और फोरमैन ने भी ओके हो गया। बना पाई ठीक हो गया। वापसी ला रहे हैं ये आमर साहब ने, ये आमर साहब ने, आमर साहब आमर ने, अयूब आमर अयूब साहब ने, 496 की आम शान ये आमर अयूब साहब से इन्होंने गेज। वो सिर्फ तो व्यूअर इंजन ऑयल चेंज हो गया है, तो हुण फिल्टर खुलन लग गया है। हाँ जी उस्ताद जी इसका फिल्टर भी के चेंज करने लगे हो, साफ करना है? नहीं क्लीन होता है, तकरीबन 6 महीने चल जाता। अगर ज़्यादा कोई लोड मिट्टी वाला काम हो तो जल्दी भी चेंज कर देता। अच्छा फोरमैन साहब हवा लेना है ना, हवा वाला सिस्टम होता है, जिस तरह इंसान का नस होता है ना। हाँ जी इसे तरह का ये नस है मशीन का, किसी का भी ऐसे हवा लेनी है। अगर ये बंद होएगा मिट्टी की वजह से हवा पूरी नहीं जाएगी, इंजन हीट अप होएगा। ते ए फिर किन्ने दिनों बाद तुसी हवा वगैरह मारी दी इसमें? पूरे दिन मारनी चाहिए, ऑपरेटर मार दे ले। हाँ से आंदी है मैकेनिकल है और फिर हर चीज करके फिर भेजी। ठीक हो गया। उस्ताद को पूछा है इन्होंने एयर फिल्टर खोलिया। एयर फिल्टर क्योंकि ये हमें समझो जिवें सानू साह आंदा ना, एवें मशीन नू साह देंदे ने। दसदे पे ने
कि 2 दिन बाद मतलब मारी दी तो रोज़ ही है हवा, लेकिन चलो एक अद्धा नागा भी हो जाए दूसरे दिन लाजमी मारो, क्योंकि मिट्टी खिंचदा है, इसके अंदर मिट्टी आ जाती है। ठीक हो गया। फिर जो इतने वर्कशॉप आती है इतों हर चीज़ ओके करके भेजते हैं साइड से, फिर ऑपरेटर अपनी रूटीन नाल जिहड़ा मारता रहता है। तो तुहानूं भी खाने हुण हवा मार रहे हैं कितनी मिट्टी आ रही है इसके अंदर। तो इसका हवा वाला सिस्टम ही इत्थे लगे है। आमर साहब हो रही है मारनगे हवा। ए सामने टैंकी लगी है माशाल्लाह, कोई पंचरी दी कोई पंचर वाली दुकान की जरूरत कोई नहीं, कोई लभना नहीं पैंदा। दस्ती इतों खोलिया तो हवा मार दी। ठीक हो गया। सर जी ये किन्नी जमा कर लेंदी है हवा विच? हाँ ये स्टार्ट करना पैंदा फिर हवा? वैसे तो नहीं हवा बढ़ाता, जो स्टार्ट करांगे उस टाइम तकरीबन कितना टाइम लेंदी है फुल होंदे? 2-4 मिनट लगते हैं टैंकी फुल हो जाए। मेरे तो पूछो गवर्नमेंट साहब दसदे पे ने टैंकी जो है कि 2-4 मिनट जो बंदा स्टार्ट करके थोड़ी रेस देंदा है 2-4 मिनटों के अंदर फुल हो जाती है। आमर साहब और क्या कर रहे हैं सर? टैंकी जो पानी जमा आया कर देते ਜਦੋਂ ਵੀ ਮਾਰੀ ਖਾਚੀ ਮਾਰੀ आमर भाई ने खोलिया सी टैंकी नूं। खोलन का मकसद ये होंदा है इहदे विच पानी जमा हो जाता है, फिर खोल के जिहड़ी हवा वगैरह होंदी है थल्ले आंदी है, पानी मतलब टैंकी साफ हो जाती है। ठीक हो गया। हुण टैंकी हो गई है साफ, हुण इहनूं स्टार्ट करनगे। ठीक हो गया। इंजन ऑयल चेंज किया सारा कुछ, रवा भी थोड़ा हो जाएगा जी। एसी फिल्टर अच्छा ए वाला एसी फिल्टर है? हाँ जी, साफ करना लगे जबरदस्त। ए हुण उस्ताद होरी एसी फिल्टर नूं बाहर कढिया। ठीक हो गया। इधर देखो मट्टी निकल रही है इस विचों। कौन चलाता है? साका भी चलाता है। ठीक हो गया। ये उस्ताद जी कितने दिनों बाद चेंज करना चाहिए है? साफ कितने दिनों बाद? साफ दूसरे तीसरे दिन साफ लाजमी करना चाहिए। अच्छा ये वाला फिल्टर भी 2-3 दिनों बाद एसी वाला फॉर्मैन साहब कह रहे साफ करना चाहिए, तो वो तो फिर ऑलरेडी चेंज करना पैंदा है, साफ करना पैंदा है। तो बाकी हुण इसका पाइप लग गया है, फाइनली हुण स्टार्ट होएगा। उस तो बाद जो है असीं फिल्टर साफ करांगे फिर इंशाल्लाह फिट करांगे। व्यूअर फाइनली इंजन ऑयल भी चेंज हो चुका है और एयर फिल्टर भी साफ होकर फॉरमैन साहब लगा रहे हैं। हाँ जी ओके हो गया। तो चले माशाल्लाह जो भी मेंटेनेंस का काम था वो क्लियर हो चुका है और हमने आपको तमाम तर मालूमात दी है। जो मुझे पता था वो भी मैंने, और जो मुझे नहीं पता था हमारे फॉरमैन हजरात ने आपको बताया। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू। हमारे व्यूवर को क्या कहना चाहोगे लास्ट में? बस मेहनत करें और हक लाल की कमाई कमाएं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो यही मैसेज है कि आप मेहनत करें और हक हलाल का रिज़्क़।